वाह, कितना प्यारा फूल है। Look at this beautiful flower. It's so amazing and vibrant. Choo! Choo! ओहो, आग निकल गई। वाओ, मैजिक हो गई। Man who fired dragon. मैंने यह किया। थोड़ा सा ही। ये कंट्रोल हो गया। फायर अच्छा भी हो सकता है। अब मैं इसका उपयोग अच्छाई के लिए करना सीखूंगा। बाय दोस्तों, मिलते हैं। I hope you all had a wonderful time watching today and I look forward to seeing you all again soon. अगर आपको हमारी फनी एंटरटेनमेंट इस्लामिक कार्टून्स और स्टोरीज पसंद आती हैं तो फ्लम्बो टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।